हाय फ्रेंड्स, वेलकम इन माय देसी किचन। आज मैं बच्चों को देने जा रही हूँ हल्दी वाला दूध। ये मैंने कप में ऑलरेडी खांड डाल के रखी हुई है। हम यूजुअली खांड यूज़ करते हैं और हल्दी वाला दूध है। अब मैं इसमें हाफ सैशेट दोनों कप में ये आयुर्वेदिक काढ़ा जो है हनी टस का वो डाल देती हूँ। बहुत ही इफ़ेक्टिव काढ़ा है। अगर आप घर में काढ़ा ना बनाना चाहें तो आप बच्चों को ये वाला हनी टस का काढ़ा दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा काढ़ा है ये। बच्चों की इम्यूनिटी बूस्ट करने के अलावा ये कफ़ एंड कोल्ड के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर बच्चों को कफ़ एंड कोल्ड हो जाता है तो आप सिंपली ये काढ़ा आप बच्चों को दे सकते हैं चाय में या गर्म पानी में। मैं इस वक्त दूध में दे रही हूँ। मेरी सारा दे दो, मुझे भी सारा मिल गया है, मुझे सारा मिल गया है। गरम नहीं पीता, नहीं मैं ठंडा पीता हूँ। मुझे ज़्यादा मिल गया। अच्छा, बच्चों को इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। हम दोनों की बनाए, ठीक है। तो इसको आप भी ट्राई करके देखिए। बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है और बहुत इफ़ेक्टिव है साथ में।